हेलो लिसनर्स, आप सुन रहे हैं यादें विथ अंजू, पोएट्रीज एंड स्टोरीज जो आपको आपसे मिलवाती हैं। आज की स्टोरी का नाम है बस तुमसे अलग जिंदगी अब हो भी क्या सकती है, क्या होगी भी कभी। तुम जैसे बहार बन के आए थे, मेरी मुस्कान बन के आए थे, मेरे जीवन का सबसे खूबसूरत एहसास बन के आए थे। बहुत लंबे इंतजार के बाद जब नजर घुमाई तो सामने थे तुम। हाँ, तुम। मैं तुम्हें देख रही थी। इस बात का विश्वास खुद को कराने में मैंने कुछ पल उसी पल गंवा डाले थे। तुम मेरे सामने हो, इस यकीन का तो यकीन ही नहीं था। आसपास का सारा शोरगुल कहीं गुल हो गया था। गाड़ियों का शोर, शोर की आवाजें, आवाजों की गूंज और गूंज में मैं बस सहज सी तुमको देखती। मैं आज भी बिलीव नहीं कर पा रही कि तुम उस वक्त मेरे सामने थे। रोड के इस पार मैं और मुस्कुराते हुए रोड के उस पार तुम। तुमने मुझे हाथ से रुकने का इशारा किया। व्हाइट शर्ट, ब्लू जीन्स पहने तुम शर्ट की बाहें अब भी एल्बो तक मोड़ के रखते हो। बाल माथे तक आते और बिखरे बिखरे बस तुम थे। काश कि तुम्हारा होना सिर्फ तुम्हारा होना होता, यादों का नहीं। मैं अपने अंदर के सारे घमासान से लड़कर अपने चेहरे पर मुस्कान लिए खड़ी थी, मन के समंदर को रोकते हुए, रुकी हुई सांसों को हिम्मत से फिर से दम भरते हुए। यादों को झटक कर मैंने खुद को संभाला उस वक्त। रास्ते के इस पार से उस पार तक का सफर कितना लंबा हो गया था, मैंने कभी सोचा ही नहीं था। तुम्हारा मेरे पास आना और कदमों का थम जाना, तुम्हारी वो सिंपल सी हेलो वाली मुस्कान, और बिना देर किए तुमने हैंडशेक के लिए मेरे सामने अपना हाथ बढ़ा दिया था। तुम्हारे लिए सिंपल सी मुलाकात थी, पर मैं तो फिर एक बार जान हार गई थी। तुमसे हाथ मिलाते वक्त मैंने गौर से देखा, तुम्हारी वही काली आंखें, उभरी हुई नाक, वही सांवला सा रंग। मेरी हथेलियों को थामता तुम्हारा वही दमदार हाथ। तुम्हारे और मेरे हाथ का स्पर्श, दिल की थरथराहट, दिमाग की भनभनाहट, सब एक साथ मुझे यादों की खाई में खींचे ले जा रही थी, जिस खाई से मैं अभी तक पूरी तरह निकली भी नहीं थी कि ये यादें मुझे फिर उसी खाई में गिराए जा रही थी। वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना हो मुश्किल, उसे हंसी ख्वाब समझकर भूल जाना चाहिए। बस इसी तर्ज पे मैंने तुम्हें भूलने और खुद को भुलाने की कोशिश की थी। तुम्हारी आंखें अभी सालीन और मुस्कान मानो सुकून। दिल और दिमाग मुझे अलग अलग तरह की आवाजें दे रहे थे कि चली जा यहाँ से, मत रुक यहाँ पे, नहीं तो फिर पिघल जाएगी, फिर आंसुओं की बरसात होगी, फिर नहीं संभाल पाएगी, फिर वक्त लगेगा और फिर नहीं निकल पाएगी। बरसों का दरिया जो बांध रखा था कहीं खुल ना जाए। दिमाग कह रहा था चली जा यहाँ से, अभी के अभी, पर दिल कह रहा था थम जा जरा, जी ले ये पल, मुस्कुरा लेने दे अपनी आंखों को, नाचने दे दिल को। दिमाग कह रहा था पछताएगी, फिर रात भर सुकून से सो नहीं पाएगी, फिर कई दिनों तक तेरी आंखें डबडबाएंगी, फिर हथेलियां भीग जाएंगी। पर दिल कह रहा था होने दे जो हो रहा है, जी ले ये पल, देख ले आंख भर के, बसा ले यादों में फिर इन नई मुलाकातों को, इन लम्हों को, जिन लम्हों को तुझसे कोई छीन नहीं सकता। तुम्हारे सामने मुझे आकर पता चला कि मैं जिंदगी में जिसे आगे बढ़ना समझ रही थी वो एक भ्रम था। मैं आज भी वहीं खड़ी थी, लगातार जो आंखें बहती थी उनकी चमक बस तुम्हें देखना चाहती थी। आज तुम्हें जो मैं आराम से खड़ी हुई दिख रही हूं ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं वहां शांत खड़ी ही नहीं थी, कितने सवालों जवाबों में लगातार उतरती चढ़ती, खुद को, अपने आप को संभालती, अपने आंखों की चमक को कम करती। तुम्हारी खुशबू में जहान की बातें भूलकर तुम्हारे सफेद मुस्कान के साथ समुंदरों के पार थी मैं। तुमसे कितनी बातें करनी थी, बतानी थी, सुननी थी, सुनानी थी। तुम्हें रोकना था, तुम्हें बताना था, तुम्हें समझना था, समझाना था, पर ये सब नहीं कर सकती थी। तुम्हारे लिए जो हमारा ये अनजान से शहर में, अनजान से राह में मिल जाना था, वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। मेरे लिए मेरी जिंदगी का एक बहुत बड़ा पार्ट। मैं इस लम्हे में अपनी पूरी जिंदगी बिताने वाली थी।
मैंने फिर खुद को खुद से समझाया कि तुम्हारा तुम होना इसलिए तो मुझे पसंद है कि तुम्हारी आंखें सच बोलती हैं, जिनमें मैं नहीं हूं, जिनका सपना और हकीकत कोई और है। तुम मेरे सबसे अच्छे फ्रेंड, बेस्ट फ्रेंड थे। मैंने तुमको लाखों बात बताई थी, पर एक बात छिपाई थी कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ। तुमको तो शायद पता भी नहीं चला कि अकेले हॉस्टल के कमरे पे मैंने अपनी हथेली में कितनी बार तुम्हारा नाम लिखा था, कितनी रातें तुम्हारे ही सपने देखे थे मैंने, कितनी दफा तुमको ये बताना चाहा था कि मैं नहीं रह सकती तुम्हारे बिना, पर बताया नहीं था। कितनी दफा कागजों में तुम्हारा नाम और अपना नाम जोड़कर लिखा था मैंने। किसी अंधेरी रात में चांद का होना कितना सुंदर होता है ना। तुम मेरी जिंदगी में उसी चांद की तरह थे, अकेले। पर शायद मैं कुछ नहीं थी तुम्हारे लिए। पता है, तुम वो हो जिसके साथ मीलों चली हूं मैं, पर जिसे देखने को अरसा तरसी भी हूं मैं। तुम्हारा होना ही दिल के लिए खूबसूरत एहसास जैसा है। इसी उम्मीद में तो आज तक जी रही थी मैं। अब तुम्हें बता नहीं सकती, पर जता भी नहीं सकती। तभी तो दिल का ये टुकड़ा लेकर वापस आ गई। कॉलेज के डेज तो कब के खत्म हो गए, लेकिन मैं तो वहीं पे हूँ अभी भी। मगर मैं ये मान चुकी थी कि मंजिलों को पाने की ख्वाहिश में मुझे अपना ये हमारा साथ चलने वाला रास्ता नहीं खराब करना। मुझे ये साथ नहीं खोना है। मुझे मंजिल मिले ना मिले, मुझे ये रास्ता तुम्हारे साथ चलना है। प्यार को पाने की चाह में तुम्हारी दोस्ती वाला साथ मुझे नहीं छोड़ना था कभी। इसलिए शायद तुम्हें कभी बताया नहीं और तुम्हें कभी पता नहीं चला। तुम तो मेरे थे ही नहीं। तुम मेरे हो सकते थे, पर हुए नहीं। अब तो ये सोचना भी बंद कर चुकी थी मैं, पर तुम फिर सामने आ गए। तुम मेरे हजारों ख्वाबों की तरह हो, बल्कि मेरे लिए एक सवाल की तरह हो जो मुझे जिंदगी भर उलझाए रखेगा। और मैं उलझी रहना भी चाहती हूँ, क्योंकि मुझे जवाब तो चाहिए ही नहीं। मैं सवाल से ही खुश हूँ। तुम्हारी वजह से जीना चाहती हूँ, तुम्हें सोचकर खुश रहना चाहती हूँ। तुम मुझे मुझसे मिलवाते हो। तुमसे इतना कुछ कहना होता है, पर कैसे कहूँ। आज इतने साल बाद तुम फिर सामने दिख गए और मैं फिर जान हार गई। ये पड़ाव तो मैं गुजार ही लूंगी, पर मुझे पता है प्यार बांधने का नाम नहीं है, मुस्कुराने का नाम है। और मैं जिंदगी भर तुम्हारे नाम से मुस्कुराना चाहती हूँ। बस मुस्कुराना चाहती हूँ, बस मुस्कुराना चाहती हूँ।